हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ खराटे बंद करने के रामबाण उपायों के बारे में। फ्रेंड्स, खराटा लेना एक एम्बैरेसिंग थिंग है। फ्रेंड्स, अगर आप खराटा लेते हैं तो आपको पता नहीं है कि आप खराटा लेते हैं, लेकिन आपके साथ जो सो रहे हैं उनको काफी तकलीफ होती है। फ्रेंड्स, ये तो सच है। फ्रेंड्स, ये काफी एम्बैरेसिंग है। कहीं भी आप ट्रेवल करते हो या कहीं आप बस में, प्लेन में या कहीं भी आप जाते हो या आप अपने पार्टनर के साथ रहते हो तो सही बात है। तो फ्रेंड, वो लोग आपके खराटे से परेशान जरूर होंगे। तो फ्रेंड्स, आप टेंशन मत दीजिए, पूरा वीडियो देखिए, बिकॉज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि खराटे बंद करने के लाभकारी उपायों के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, खराटे निकलना सोने के समय एक आम बात है, परंतु लंबे समय तक इस प्रभाव की समस्या के होने से लोगों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है। वैसे तो खराटे निकलने के कई मुख्य कारण होते हैं, परंतु इसके मुख्य कारण में हमारे गले की श्वास नली में संकुचन होना है। इसके अलावा जैसे कि श्वास नली की ऊपरी दीवार जो हमारे नाक से जुड़ी होती है उसे सिकुड़न होना भी एक कारण है। आइए जानते हैं फ्रेंड्स खराटों के महत्वपूर्ण कारण और इसके रामबाण इलाज के बारे में। खराटों के कुछ समस्या कारण गले की श्वास नली में संकुचन होना। जी फ्रेंड्स, श्वास नली के ऊपरी दीवार जो हमारे नाक से जुड़ी होती है उसमें सिकुड़न होने हमारे सोने के तरीकों से, अर्थात लंबे समय तक एक ही मुद्रा में सोने से ये समस्या उत्पन्न होती है। फ्रेंड्स, ठंडे मौसम के कारण, जी फ्रेंड्स, ठंडे मौसम के कारण भी आप खराटे ज्यादा ले सकते हैं। ठंडी चीजों के सेवन करने से, धूम्रपान एवं अल्कोहल की अधिक मात्रा का सेवन करने से, किसी कारणवश अगर गले के संक्रमण के कारण गले में सूजन होने पर भी खराटे आ सकते हैं। जानिए खराटे से संबंधित समस्याओं के बारे में। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताने जा रहा हूँ खराटे की समस्या को कैसे घरेलू उपाय से आप खत्म कर सकते हैं। फ्रेंड्स, तो पहला उपाय, अपने सोने के तरीकों को बदले। अगर आपको एक ही मुद्रा में सोने की आदत है तो ये आपको खराटे जैसी समस्याओं से ग्रसित कर सकता है। आप सोने के समय करवट बदल के सोने का प्रयास करें। दूसरा उपाय, अपने नाक की सफाई में ध्यान दें। खराटे जैसी समस्याओं की मुख्य कारण हमारे श्वास नली में पड़ने वाली बाधा है, जो नाक में जमी धूल मिट्टी के कारण भी हो सकती है। अतः हमें हमारी नाक की सफाई बहुत ही जरूरी है। फ्रेंड्स, अगर आप अपने नाक को भी साफ करते हैं तो ये भी एक मुख्य कारण हो सकता है खराटों के बारे में। तो फ्रेंड्स, अपने नाक को बिल्कुल साफ रखें। धूम्रपान से परहेज। धूम्रपान किसी भी सूरत में सेहत के लिए हानिकारक साबित होता है। इससे परहेज करें और खराटे जैसी समस्याओं से बचें। फ्रेंड्स, चौथा उपाय, गर्म पानी का सेवन। जी हाँ फ्रेंड्स, रोजाना सोने से पहले गर्म पानी पिए। इससे गले की श्वास नली खुलती है और खराटे नहीं आते। पांचवा उपाय, गर्म पानी से गार्गलिंग करें। जी हाँ फ्रेंड्स, सोने से पहले गर्म पानी से गार्गलिंग करें। इससे होने वाले गले की सूजन से राहत मिलती है, जिससे आपके खराटे बंद हो जाते हैं। तो ये भी आपके लिए बहुत फायदेमंद है। तो फ्रेंड्स, गार्गल आपको किस तरीके से करना है, एक ग्लास में गर्म पानी ले ले और उसमें 1 चम्मच नमक डाल दे और उसको अच्छे से मिक्स कर ले फ्रेंड्स। और उसके बाद दिन में 2 बार, सुबह उठने के बाद और एक रात में सोने से पहले पानी से गार्गलिंग करें। ये आपके लिए काफी फायदेमंद होगा फ्रेंड्स। छठा उपाय, शहद। शहद में कई प्रकार के मेडिसिनल गुण पाए जाते हैं। रोजाना शहद के इस्तेमाल से गले में होने वाली तकलीफ दूर होती है। रोजाना 2 से 3 बार 1 चम्मच शहद का सेवन करें। सोने से पहले 1 चम्मच शहद जरूर ले फ्रेंड्स, ये काफी फायदेमंद होगा फ्रेंड्स। सातवां उपाय, लहसुन और सरसों का तेल से मालिश करें। जी हाँ फ्रेंड्स, लहसुन और सरसों का तेल बहुत लाभकारी है। जी हाँ फ्रेंड्स, और ये वायरल बुखार में भी काफी काम करता है। लहसुन को, सरसों के तेल को गर्म करके गले एवं छाती की मालिश करें। मालिश करने से सांस लेने में होने वाली रुकावट दूर होती है। 2-4 लहसुन के दाने से छिलका निकाल ले, फिर उसे हल्के से कूच ले और छोटे छोटे पीस कर ले फ्रेंड। 4 से 5 चम्मच सरसों के तेल को किसी भी बर्तन में डाल ले, फिर उसमें लहसुन के टुकड़े को डालकर लाल होने तक गर्म करे। रोजाना सोने से पहले उसके गर्म तेल से अपनी छाती और एवं गर्दन का मसाज करें। ये काफी लाभदायक है फ्रेंड्स और आपके खराटों के लिए रामबाण उपाय है। फ्रेंड्स, 8वां उपाय, ठंडे पानी या ठंडे चीजों से परहेज। जी हाँ फ्रेंड्स, ठंडे पानी के कारण ये कोई भी ठंडी चीज जैसे कि शीतल पेय, कुल्फी, आइसक्रीम आदि का इस्तेमाल से हमारे गले में
सिकुड़न होने लगता है। अतः इन सब चीजों से हमें परहेज करना है फ्रेंड्स, कि हमें सोने के पहले ये सब चीजों को नहीं खाना है फ्रेंड्स। इससे भी खराटे आने का एक मुख्य कारण हो सकता है फ्रेंड्स। अगर आप परहेज करते हैं तो आपके खराटे बिल्कुल लेस होंगे फ्रेंड्स, धीरे धीरे ये खत्म होते जाएंगे। तो फ्रेंड्स मैंने आपको 8 चीजें बताई है, इन चीजों पे आप परहेज करते हैं तो देखोगे आपको काफी ज्यादा लाभ होगा और काफी बेनिफिट्स होगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें। कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए गुड बाय।